Hello parents, say hi to Panda. So ये वीडियो में I am going to tell you about what kind of patients I am seeing in last 10 or 15 days, or I have made already one video before also. कि patients are coming with running nose on first day and then second third days baby start having cough, खांसी, ठीक है. एंड ये खांसी बहुत ज़्यादा रहती है लेट इवनिंग, नाइट, अर्ली मॉर्निंग एंड आफ्टरनून में दिन सब नॉर्मल हो जाता है. इसके साथ फीवर भी आ सकता है, किसी को 100-101 फीवर रहता है, किसी को हाई ग्रेड फीवर रहता है. एंड देन ये खांसी 4-5 डेज तक रहती है. खांसी ठीक होती है, फीवर कंट्रोल होता है, बच्चा थोड़ा वीक रहता है, उसके बाद खाना नहीं खाता है एंड 7-10 डेज के बाद सब नॉर्मलाइज हो जाता है. अब इम्पॉर्टेंट चीज़ मुझे क्या बोलना है कि आप डॉक्टर के पास या मेरे पास आ रहे हैं तो मेरा मेन पर्पस क्या है कि बच्चे को इतना खांसी ना हो या इतना ब्रीदिंग डिफिकल्टी ना हो कि उसको आगे जाके निमोनिया हो जाए या उसे सांस लेने में तकलीफ हो. अभी जो कोर्स है 7 to 10 डेज का वो चलने ही वाला है. आप अगर मेरे पास या किसी भी डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो तुरंत ठीक हो जाएगा या दवाई से ठीक हो जाएगा, बिकॉज मोस्टली ये वायरल इन्फेक्शन है एंड इट लास्ट फॉर 7 to 10 डेज. मेरे पास आने का या किसी और डॉक्टर के पास जाने का आपका एक ही पर्पस होना चाहिए कि एक बार डॉक्टर डायग्नोज कर दे क्या है एंड उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट क्या है. जब बेबी ये कफिंग बाउट्स में आए या कफिंग एपिसोड्स में आए तो वो स्मूथली पास ऑन हो. ये ट्रीट नहीं होगा, नो मेडिसिन विल ट्रीट दिस, कैन ट्रीट दिस, बिकॉज ये अंदर का कफ नहीं है. मैक्सिमम जो कफ है वो थ्रोट का है, एलर्जिक है. आप ज़्यादा नोटिस करेंगे जब बेबी बैठा होगा या वॉक करेगा तब ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन जब आपका बेबी लेटा होगा उसके आधे घंटे के बाद ये कफ चालू होगा. थैंक यू.